ठीक है। तो चेक कर लूँ, न्यूट्रल है, ठीक है। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज की वीडियो में बात करेंगे अपन टिकिंग और नॉकिंग साउंड के बारे में, जो कि आपके इंजन से आता है। उससे आप कैसे बंद कर सकते हो इस वीडियो में, कुछ छोटे छोटे काम करवा के, ठीक है। और ये इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपकी गाड़ी में आगे चल के कोई बड़ा काम ना आए। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, आप लोग को समझ में आ जाएगा। बाकी वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर कोई क्वेश्चन हो तो वीडियो के नीचे मुझे कमेंट कीजिएगा। अगर आप ये टिकिंग नॉइज़ का समय रहते आप इलाज करा लोगे, मतलब इंजन का काम करवा लोगे, इंजन का मतलब इंजन पे ध्यान दे दोगे, तो आपको आगे चल के इंजन में काम नहीं कराना पड़ेगा। आपका इंजन उसकी लाइफ बढ़ सकती है, ठीक है। मतलब बच सकता है इंजन, ठीक है, खुलने से, ठीक है। तो देखिए वीडियो को लास्ट तक, ठीक है, बताता हूँ मैं आपको। ये रही अपनी बाइक। अब मैं आपको बताता हूँ इंजन नॉइज़ के बारे में। पहले तो आप लोग इसका इंजन साउंड चेक करो कितना आ रहा है, ठीक है। अभी आपको सुनाता हूँ मैं इसका इंजन नॉइज़ कितनी आ रही है और कैसे कैसे करके अपन सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, बताता हूँ मैं आपको। तो अपन करते हैं चाबी को ऑन, कर दिया ऑन, मीटर हो गया ऑन। अब मैं करता हूँ बाइक को स्टार्ट, ठीक है। तो चेक कर लूँ, न्यूट्रल है, ठीक है। तो देखो अभी यहाँ पे एक साउंड आ रहा होगा। मैं साइलेंसर को बंद करता हूँ, ठीक है। गौर नहीं करना आपने, एकदम माइनर साउंड आ रहा है। तो जो ये साउंड है ना गाइस, गाड़ी बंद करता हूँ फिर बता एक बार और फिर। तो गाइस आपने सुन लिया साउंड। ये जो गाइस साउंड है ये है टाइमिंग चेन का, ठीक है। अब ये जो साउंड आ रहा है टाइमिंग चेन का, ये आ रहा है अपनी गाड़ी गर्म होने के बाद में, और ये थोड़ा सा बढ़ चुका है। बट इसमें अगर ऐसा साउंड आ रहा है तो आपको टाइमिंग चेन को चेंज करना पड़ेगा, मतलब रिप्लेस करना पड़ेगा, ठीक है। अब ये साउंड धीरे धीरे बढ़ेगा। अब ये बढ़ेगा कैसे, ये मैं आपको बताता हूँ। जब आपके ऑयल की कंडीशन थोड़ा जैसे डाउन हो जाएगा, इंजन ऑयल जो है आपका, उसकी क्वालिटी ख़राब हो जाएगी इंजन के अंदर, क्योंकि अब गर्मी आ गई है गाइस, तो वो ख़राब हो जाएगी। तो उसके बाद में क्या होगा, जो टाइमिंग चेन है उसकी नॉइज़ बढ़ जाएगी। ऐसे करते करते धीरे धीरे बढ़ते जाएगी। बट अभी अपने को इन केस में क्या करना है, अपने को टाइमिंग चेन को चेंज कर देना है। अगर ऐसा नॉइज़ आती है और अगर अपन टाइमिंग चेन को चेंज नहीं करते हैं आगे चल के, ठीक है, या अपन ऐसी जब टाइमिंग चेन की नॉइज़ आ रही है और अपन हाई आरपीएम को गाड़ी के इंजन को रैप करते हैं, मतलब हाई आरपीएम मतलब जैसे 10,000 11,000 तक आरपीएम ले जाके अपन गाड़ी को भगाते हैं, लाइक पहले दूसरे गियर में, तो इससे ये जल्दी चीज़ ख़राब होगी। अब अगर आप सोच रहे होगे कि टाइमिंग चेन की नॉइज़ आ रही है हल्की हल्की और इससे क्या क्या नुकसान होगा, तो बता देता हूँ। इससे देखो, एक तो आपकी टाइमिंग हो गई लूज़ इंजन की, ठीक है। तो हल्का सा जो आपका केम शाफ्ट है वो हो जाएगी लूज़, क्योंकि टाइमिंग चेन से आपकी केम शाफ्ट चलती है गाइस, ठीक है। टाइमिंग चेन से आपकी केम शाफ्ट घूमती है, ठीक है। मतलब हेड का जो काम है पूरा टाइमिंग चेन से चलता है। तो इसमें होता क्या है, अब अगर आपने ज़्यादा रेव कर रहे हो, टाइमिंग चेन आपकी लूज़ पड़ी है पहले से ही, ठीक है, तो वो क्या करेगी, कभी हो सकता है हाई स्पीड में या हाई आरपीएम पे आपका केम शाफ्ट का वो जो केम शाफ्ट होती है वो रॉन्ग घूम जाएगी, ठीक है। रॉन्ग घूमने का मतलब ये कि टाइमिंग आउट होना, और टाइमिंग आउट होने से कई बार आपके वॉल बेंड हो जाते हैं। ज़्यादातर आपने केस में सुना होगा कि वॉल बेंड हो गए, गाड़ी चलती गाड़ी में एकदम से हेड के वॉल पिस्टन में घुस जाते हैं। तो ये ज़्यादातर क्या होता है, अपन लोग ध्यान देते नहीं है, टाइमिंग चेन की नॉइज़ बढ़ जाती है। और वो लूज़ होने से जो टाइमिंग चेन का गियर होता है, जिसे एक स्प्रॉकेट जैसा ही होता है, दो स्प्रॉकेट होते हैं। एक नीचे होता है जो कि आपकी क्रेंक में लगा होता है, और एक होता है जो हेड में, जिसमें आपकी टाइमिंग चेन लगी रहती है। अब ये भी बता दूं, इसमें सिंगल है, क्योंकि इसका जो इंजन का जो हेड है वो SOHC इंजन है, मतलब सिंगल ओवरहेड केम शाफ्ट रहती है। और जो ड्यूक हो गई, CBR हो गई, अभी की जो नई डोमिनर हो गई, डोमिनर 400 हो गई, या फिर आपकी जो NS 400 हो गई, इसमें DOHC इंजन आता है, जिसमें डबल केम शाफ्ट होती है ऊपर हेड में, और दो डबल केम शाफ्ट होती है। एक इंटेक की अलग होती है, अपनी आउटलेट की अलग होती है। तो उसमें 2 गियर होते हैं, ठीक है।
तो उसमें थोड़े से कम चांसेस होते हैं, बट उसमें भी हो जाता है कई बार कि टाइमिंग आउट हो जाती है। बट क्या ये गाड़ियाँ जो रहती है इसमें थोड़ी चीज़ें हैवी होती है, बट इनमें थोड़ा ज़्यादा चांसेस रहते हैं जब गाड़ी आपकी 30-40 हज़ार किलोमीटर चल जाती है। तो गाइज़ अगर हाई आरपीएम पे अगर आप बाइक चलाते हो और अगर आपकी गाड़ी में टाइमिंग चेन की नॉइज़ आ रही है तो आप उसको रिप्लेस करा लो। और टाइमिंग चेन रिप्लेस कराने से पहले आप एक बार एक चीज़ का ध्यान रखें, कई बार क्या होता है टाइमिंग चेन ख़राब नहीं होती है, ये टेंशनर ख़राब हो जाता है। ये टेंशनर क्या करता है, आपकी टाइमिंग चेन को टाइट करके रखता है जो यहाँ पे रहता है। तो पहले इसको एक बार चेंज कराए, ठीक है। तो पहले टाइमिंग चेन का टेंशनर चेंज कराए, ठीक है, रिप्लेस करें इसको, क्योंकि कई बार यही ख़राब हो जाता है। या तो गाइज ये क्या होता है कि जैसे ये बाहर रहता है, ऐसा निकला हुआ रहता है इसका जो डंडा रहता है, मतलब वो कई बार क्या होता है जब लोड पड़ता तो ऑटोमेटिक अंदर चले जाता, तो वो उससे टाइमिंग चेन की नॉइज़ बढ़ जाती है। मतलब उसका मतलब ये हो गया कि वो फिर ख़राब हो गया, ठीक है। या फिर थोड़ा सा ज़्यादा बाहर निकल जाता है जिस वजह से आपकी टाइमिंग चेन पे लोड आ जाता है। तो पहले आप लोग कभी भी टाइमिंग चेन की नॉइज़ आ रही है, अगर हल्की नॉइज़ आ रही है तो पहले टेंशनर को चेंज करा के देखिए, ठीक है। अगर ठंडी गाड़ी में भी, जैसे गाड़ी आपकी ठंडी खड़ी है, मतलब कोल्ड स्टार्ट करो उस टाइम भी टाइमिंग चेन की नॉइज़ आ रही है, तो आपको फिर थोड़ा सा टाइमिंग चेन पे ध्यान दें। और टेंशनर का ऐसा है कि गर्म होने के बाद कई बार प्रॉब्लम क्रिएट करता है, ठीक है। या फिर आपकी अगर गाड़ी 30-40 हज़ार किलोमीटर चल गई है तो एक बार टाइमिंग टेंशनर जो रहता है ना, टाइमिंग चेन का टेंशनर, उसको चेंज करा के पहले देख ले। उसके बाद भी अगर बहुत ज़्यादा नॉइज़ आ रही है गाड़ी में, या आपको लग रहा है कि गर्म होने के बाद टाइमिंग चेन की नॉइज़ ज़्यादा आ रही है, छन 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 छन, या ऐसी जो मैंने आपको सुनाई अभी टिंग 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 हल्की हल्की, तो फिर आप क्या कर सकते हो, टाइमिंग चेन को चेंज करा सकते हैं। अभी अगर जैसे ये आप देख रहे हो मेरी बाइक के इंजन में ऐसी नॉइज़ आ रही है, और अगर मैं इनकेस गाड़ी को ज़्यादा भगाऊंगा तो हो सकता है हेड में काम आ जाए, क्योंकि ऐसे इसमें क्या टाइमिंग चेन का आउट होने का संभावना रहती है, ठीक है गाइस। अब बात कर ले से गाइस और नॉकिंग की, तो देखो और जो नॉकिंग होती है वो आपकी स्पार्क प्लग से हो सकती है, अगर आपकी गाड़ी में फ्यूल अच्छे से जल नहीं रहा है, ठीक है, या आपकी गाड़ी में इंजन ऑयल सही से प्रॉपर नहीं है तो उससे भी हो सकती है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा नॉकिंग आती है ना वो हेड से ही आती है, मतलब आपका केम शाफ्ट हो गई, वॉल हो गए, ठीक है। वॉल मतलब केम शाफ्ट ही मेन होती है, वॉल तो अगर कभी उसमें कुछ गड़बड़ी आएगी तो गाड़ी स्टार्ट होना बंद हो जाएगी, ठीक है। और आपका क्या बोलते हैं केम शाफ्ट की बेरिंग, मतलब केम शाफ्ट में पूरी चीज़ें आ जाती है, या आपके टेपिट ज़्यादा लूज़ है या ज़्यादा टाइट है, ठीक है, तो उससे भी नॉकिंग नॉइज़ आती है। या आपके क्रेंक से आ सकती है, बट क्रेंक से आएगी तो वो नॉकिंग साउंड आप बंद नहीं कर सकते हो, ठीक है। हाँ, लेकिन ये कि गर्मी में थोड़ा और ज़्यादा बढ़ जाता है, तो आप ऑयल का खास तौर पे ध्यान रखें, इंजन ऑयल में कमी ना करें गर्मी के टाइम में, ठीक है, अगर आपको नॉकिंग कम रखनी है तो, ठीक है। बाकी चीज़ों की नॉकिंग नहीं आती इंजन के अंदर से। पिस्टन की नॉकिंग जब आती है जब पिस्टन में आपका प्ले होता है ब्लॉक के अंदर, ठीक है, या आपका ऑयल का लुब्रिकेशन सही से नहीं हो रहा है, तो ऑयल पंप को आप चेक करा सकते हो कि सही से इंजन में ऑयल घूम रहा है या नहीं घूम रहा है, ठीक है। तो छोटी छोटी चीज़ें इसका ध्यान रखें तो आपका इंजन लाखों किलोमीटर तक चल सकता है, चाहे वो बजाज की बाइक हो, चाहे वो KTM हो, चाहे आपकी क्या नाम है यामा की बाइक हो। KTM में सबसे ज़्यादा टेपिट की नॉइज़ आती है, क्योंकि उसमें टेपिट क्लियरेंस के लिए उसमें सीम्स लगी होती है जो कि आपके कॉइन जैसी होती है, ठीक है। तो उसका ध्यान रखें, अगर वो टाइट हो जाते हैं टेपिट तो उसका सीम्स को चेंज करा लें, जिससे आपका इंजन स्मूथ आवाज़ करेगा, नहीं तो वो टाइमिंग आउट होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। बहुत बार देखा मैंने KTM के हेड खुलते हुए, वो इसी रीज़न से खुलते हैं क्योंकि उसमें काम हर कोई मैकेनिक कर नहीं पाता है, क्योंकि सीम्स का लफड़ा होता है, सब नाप नूप के सीम्स को लगाना पड़ता है, या फिर सीम की लेयर कम करनी पड़ती है, बहुत सारी चीज़ें रहती है, ठीक है। तो ये सब चीज़ों का ध्यान रखें, ठीक है। बाकी वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर कोई क्वेश्चन हो वीडियो के नीचे मुझे कमेंट कीजिएगा, ठीक है गाइस।